बोट का हेडफोन है, अमेज़ोन से खरीदा था। दिस इज़ द चीपेस्ट थिंग आई हैव एवर बॉट विच इज़ द बेस्ट आई गॉट थ्रू द प्राइस। अब मैंने इसको सिल्वर कलर में खरीदा था। एज़ यू कैन सी इसका जो MRP यहाँ पे लिखा है वो 1293 है, बट यू कैंट बिलीव मैंने इसको 293 में खरीदा था, विच इज़ ऑलमोस्ट वेरी हाफ ऑफ इट्स प्राइस। तो मैं इसे अभी 1 महीने से यूज़ कर रहा हूँ, मैं अभी वॉइस ओवर कर रहा हूँ इस वीडियो को, तो बिलीव मी। तो ये जो मैंने ख़रीदा है ना, ये मैंने सेकेंडरी यूज़ के लिए ख़रीदा था। मैं फर्स्ट प्राइमरी वन वॉज सोनी का, जो अब मेरे चैनल पे लिंक आई कार्ड में आएगा ऊपर आपको, वो ख़रीदा था। तो ये मैंने ख़रीदा था क्योंकि ट्रेन में तो उतने बड़े हेडफोन्स हम लगा सकते नहीं थे, तो ये छोटे छोटे से काम चला दो। तो इसके साथ 1 ईयर का वारंटी भी आता है, जो मैं आपको इस वीडियो के आगे दिखाऊंगा आपको रजिस्टर कैसे करना है उसके लिए। तो ये हेडफोन इनबिल्ट माइक के साथ आता है। इसका ऑडियो क्वालिटी आप हर एक का अलग अलग ओपिनियन होता है, बट मेरे हिसाब से ये प्राइस के हिसाब से अच्छा था, मतलब विच इज़ द बेस्ट थिंग आई हैव एवर गॉट। इसका बेस भी ठीक है, मिड साइज़ भी ठीक है, वायर नॉन टेंजिबल है, मतलब आप इसको कैसे भी रखो और थोड़ा सा खींचेंगे तो एक दूसरे में फंसेगी नहीं, आपकी आधी ज़िंदगी सेटल हो जाएगी। और ये लेफ़्ट राइट है। तो अभी हम देखते हैं कि इनबिल्ट माइक्रोफोन के साथ यू विल बी सरप्राइज दैट अभी जो मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ वो इसी के माइक्रोफोन के साथ रिकॉर्ड कर रहा हूँ। सोचा कि आप लोगों के रिव्यू के लिए अच्छा हो जाएगा कि इसका माइक्रोफोन कैसा है कैसा नहीं है। तो अभी जो आप ऑडियो सुन रहे हैं वो इसी के माइक्रोफोन के साथ है। आई विल प्रीटी रिकमेंड इट अगर ये आपको 293 या 300 के रेंज में मिलता है, क्योंकि इसका जो मिड्स हाइज जो है ना वो बहुत अच्छा है। अभी हम चलते हैं वेबसाइट के ऊपर, प्रोडक्ट रजिस्टर करना है ना, 1 ईयर वारंटी है, तो वारंटी क्लेम भी करना पड़ेगा अगर ख़राब हो गया तो। वेबसाइट के ऊपर जाएंगे, कोई भी ब्राउज़र ओपन कीजिए और वहाँ पे सर्च कीजिए बोट प्रोडक्ट रजिस्टर या फिर बोट रजिस्ट्रेशन, जो आपको अच्छा पड़े वो। मैंने बोट रजिस्टर सर्च किया, फर्स्ट लिंक पे क्लिक करो और यहाँ पे आपका नाम, ईमेल एड्रेस, मोबाइल नंबर, प्रोडक्ट ग्रुप मतलब आपने क्या ख़रीदा है, वायर्ड हेडसेट, वायरलेस हेडफोन, हेडसेट, जो भी आपने बोट का प्रोडक्ट ख़रीदा है वो यहाँ पे रजिस्टर कीजिए। मैं यहाँ पे अपना ईमेल एड्रेस डाल देता हूँ, नाम डालता हूँ पूरा, मैंने वायर्ड ख़रीदा तो मैंने वायर्ड हेडफोन सिलेक्ट किया। मेरा जो है वो बेस का 132 सिल्वर सिलेक्ट किया। तो मैंने यहाँ पे आपको जो फाइल है उसमें आपको बिल डालना है अमेज़ॉन का, तो मैंने ख़रीदा था अमेज़ॉन से। आप यहाँ पे स्क्रीनशॉट देख सकते हैं, ये इस तरह से आपको मिलेगा। अमेज़ॉन की वेबसाइट पे आपको ये मिल जाएगा, उसको डाउनलोड करके यहाँ पे अपलोड कर दो। ये वेरिफिकेशन है कि आपने ख़रीदा है करके, तो सेम यहाँ पे भी डालना है। मैंने सिलेक्ट करके अपलोड कर दिया। डेट ऑफ परचेस, तो मैंने 15 मार्च को खरीदा था, ये 3 मार्च को आया था, 3 मार्च 15 मार्च, मतलब डिलीवरी को 1 हफ्ता लगा था, याद है। एंड योर प्रोडक्ट हैज़ बीन सक्सेसफुली रजिस्टर्ड। अभी मैंने क्लेम तो किया नहीं है, तो पता नहीं क्लेम कैसे करते हैं। थैंक यू।